يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میرا نام ہے عبد الوہاب اور آپ دیکھ رہے ہیں پروفیشنل تلاوت کورس. دیکھیں ہمارا جو تلاوت کے چینل ہوتے ہیں آپ کے ہیں یا ہم نے بنائے یا آپ لوگ بنانے جا رہے ہیں, سب سے امپورٹنٹ سب سے ضروری چیز کیا ہوتی ہے جو آپ کے چینل کو گرو کرے, جو آپ کی ویڈیو کو دیکھے, کیا چیز ضروری ہے آپ کو پتہ ہے؟ اگر تلاوت کے چینل ہیں تو تلاوت کی ساؤنڈ کوالٹی ضروری ہوتی ہے, یہی نا. ایک تو پڑھنے کا انداز, ٹھیک ہے, اگر آپ پڑھنے کے انداز میں اچھے ہیں, آپ کے وائس اچھی ہے, اگر آپ اس کے ایڈیٹنگ ساؤنڈ کوالٹی کی افیکٹ صحیح نہیں لگا رہے تو آپ کی وہ آواز بھی اتنی بہتر نہیں نظر آتی. اس کے لیے اگر آپ کی آواز صحیح بھی نہیں ہے, زیادہ وہ بھی نہیں ہے, تو بھی یہ چیزیں ایسی ہیں, پروپر لگ ان ساؤنڈ کوالٹی ایسی ہے جو کہ آپ کی آواز کو بہت ہی خوبصورت بنا دیتے ہیں. اب ہم چینل بناتے ہیں تلاوت کا, تو ہمیں سب سے زیادہ جو محنت کرنی ہے, جو فوکس کرنا ہے, اپنی تلاوت کی ساؤنڈ کوالٹی پہ کرنا ہے, تاکہ اگر کوئی کلک کرے, کوئی سننا چاہے تو شروع سے لے کے اسے اینڈ تک سننے پہ مجبور ہو جائے. وہ ایسی اس کی آپ کی وائس ہو, ایسی آپ کی تلاوت کی ساؤنڈ کوالٹی ہو, بالکل صاف اور کلیئر ہو, کسی قسم کا کوئی شور شرابہ نہ ہو, مطلب کوئی آواز بلاسٹ نہ ہو رہی ہو, کوئی آواز کریش نہ ہو رہی ہو. اگر کوئی ہینڈ فری میں سنتا ہے تو اس کو ہینڈ فری میں سکون آئے, اگر کوئی موبائل میں سنتا ہے تو اس کو موبائل میں مزہ آئے, اگر کوئی بڑے اسپیکروں میں سنتا ہے تو اس کو اسپیکروں میں مزہ آئے. تو یہ وہ چیز ہے, یہ وہ چیز ہے, یہ وہ سیٹنگ ہے کہ پرو پلگنز. دیکھیں ویسے تو میں نے یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ جو پرو پلگنز افورڈ نہیں کر سکتے وہ نارمل پہ بھی کام کر سکتے ہیں, لیکن نارمل نارمل ہی ہوتا ہے. لیکن اگر آپ چینل بنا کے اپنا محنت کر کے کچھ نہ کچھ کمانا چاہ رہے ہیں, ثواب بھی کمانا چاہ رہے ہیں, وہ چینل پہ ارننگ کرنا چاہ رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے اگر ہم کوئی بزنس شروع کرتے ہیں, کوئی بھی انویسٹمنٹ کہیں بھی کچھ کمانے کے لیے کچھ شروع کرتے ہیں, تو وہاں تو کچھ نہ کچھ شروع میں خرچہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے نا, شروع کا ایک دفعہ خرچہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ ایک دفعہ خرچہ کر کے پرو پلگنز کا استعمال کریں گے اپنی تلاوت کوالٹی کے اوپر, تو مجھے بتائیں پھر آپ کے اوپر آپ کی تھم لین کے بعد آپ کے جب کلک تھرو ہو, جب آپ کی تلاوت ساؤنڈ کوالٹی سنیں تو ایسی ہو کہ بندہ اس کو آخر تک سننے پہ مجبور ہو جائے. جب آپ کی ویڈیو کو شروع سے لے کے آخر تک دیکھا جاتا ہے تبھی آپ کی چینل اور آپ کی ویڈیو گرو کرتی ہیں, اور آپ کا چینل بہت جلدی گروتھ میں آتا ہے, بہت جلدی آپ سبسکرائب بھی گین کر لیتے ہیں, ویوز بھی, واچ ٹائم بھی, اور اس طرح آپ کا چینل مونٹائز ہو جاتا ہے, پھر آپ اس پہ ارننگ بھی کرتے ہیں. اگر قرآن کا, کہ قرآن کا جو چینل ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, اس میں صرف سننے والی چیز ہوتی ہے, مطلب تلاوت ہی سننے والی ہوتی ہے, کوئی دیکھنے والی نہیں ہوتی. ہاں اگر قرآن آپ نے ایڈیٹنگ کی ہے, ترجمہ ہے, تو کوئی سمجھنا چاہے تو وہ اس کو دیکھ لیتا ہے. اب کوئی ولاگ کا تو ہے ہی نہیں, یا پھر کوئی ٹیک کا تو ہے نہیں کہ لوگ اس کو دیکھیں بھی اور سمجھیں بھی. تلاوت کا زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں, زیادہ تر اس کو رات میں پلے کر کے سو جاتے ہیں, یا بچوں کے سامنے رکھ کے سو جاتے ہیں, اور وہ بھی اس صورت میں جب ان کو لگے کہ تلاوت ساؤنڈ کوالٹی بہترین ہے, سننے جیسی ہے, سموتھ قرآن ہے. میرے پرو پلگنز, میری سیٹنگ, اس کا پروجیکٹ سموتھ قرآن کی طرح ہے, جو میرے آپ تلاوت میں سنتے قاری عبد الوہاب چانگ چینل پہ سنتے ہیں, سموتھ قرآن چینل پہ جا کے سن سکتے ہیں. مزید تسلی کے لیے شروع میں جو آپ کو انٹرو میں سنایا وہ تو آپ نے دیکھا ہی, لیکن اس کے مزید آپ تسلی کرنا چاہتے تو میرے ان دو چینل پہ چلے جائیں, قاری عبد الوہاب چانگ چینل پہ اور سموتھ قرآن چینل پہ. تو ان دونوں پہ آپ کو اسی پرو پلگنز کی کوالٹی ملے گی. سموتھ قرآن آپ ذرا آرام سے رات کو پلے کر کے سکون سے سنیں, ہینڈ فری میں سنیں, مزہ نہ آیا تو آپ مجھے بولیے گا. یہ وہی چیز ہے جو آپ نے ان کاریوں کی سنی, جو آپ کو میں نے بتایا کہ ان کی, یہ وہی چیز ہے. یہ آپ کو, حالانکہ اس پہ کافی سارے چینل بن چکے ہیں, واللہ عالم لوگ کیا دے رہے ہیں کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن میرے بعد, میرے چینل بننے کے بعد لوگوں نے اس طرح کا چینل بنا کے یہ کام شروع کی. میں پتہ نہیں کیا چیزیں آپ لوگوں کو دے رہے ہیں, کتنی قیمت میں دے رہے ہیں, کچھ نہیں پتہ. میں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ چیزیں اگر آپ کو کہیں سے باہر سے ملتی ہیں تو آپ نے فری میں بھی نہیں لینی, کیونکہ آپ کے کمپیوٹر اور آپ کے لیپ ٹاپ کے لیے نقصان ہے, وائرس سے کچھ نہیں پتہ, اللہ واللہ عالم. اگر یہی چیز پروپر لگے, اگر کسی کے پاس ہیں بھی صحیح, تو کیا گارنٹی ہے وہی چیزیں جو میرے پاس ہے, کیا گارنٹی ہے وہی پروجیکٹ ہے جو میں دیتا ہوں آپ کو؟ کیونکہ پروپر لگنس ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے, مین چیز اس کو لگانے کا طریقہ. اگر اس کو لگانے کا طریقہ آپ کو نہیں پتا تو وہ آپ کے کسی کام کے نہیں ہیں. یہ چیزیں بھی میں نے اکثر اپنی ویڈیو میں بتائی ہیں, اس کا فرسٹ اور پہلا آنر میں ہوں جو ان چیزوں کو میں لے کر آیا ہوں. کہاں سے لے کر آیا ہوں؟ مصر سے لے کر. اس کے لیے میں کئی کنٹری کو, سعودی, مصر, ایجپٹ, یہاں پہ گیا میں,
इसको मैंने सीखा, मैंने समझा, और यही चीज़ जो आप मेरी तलावत में सुनते हैं सेम यही चीज़ आप लोगों को दी जाती है। लेकिन इसको लेकर काफ़ी लोगों ने ये शुरू किया, थंबनेल बनाए हुए, इस तरह करें, ये भी करें, और उन्होंने भी एक इसको बिजनेस बनाया, कारोबार बना लिया। हालांकि मेरे पास आप लोगों को हर चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट है, ना मैं आपसे किसी चीज़ के व्हाट्सएप पे कोई चार्ज करता हूँ कॉल के, ना किसी चीज़ के, ना जो आपको गाइडलाइंस वहाँ देता हूँ। भाई जिस चीज़ की प्राइस बनती है, जिसका यूँ समझे हदिया बनता है, वो सिर्फ यही चीज़ है प्रोपेगेंस। बाकी मेरे पास किसी चीज़ की कोई कीमत नहीं है। लोग तो कहते हैं सर हमारा चैनल चेक कर ले हम आपको पेमेंट देंगे, सर हमें थोड़ा गाइड कर ले हम आपको पेमेंट देंगे। मुझे नहीं चाहिए, मैंने अक्सर डायरेक्ट कहा है मुझे नहीं चाहिए, पैसों की जरूरत नहीं है मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है। लेकिन जिसका हक बनता है मैं उसी की बात करता हूं। आज तक अल्हम्दुलिल्लाह मेरे इस चैनल बनाने के बाद इतने लोगों को फायदा हुआ, क्योंकि पहले भी थे लोग करना चाहते थे, उनकी ख्वाहिश थी कि हम इस तरह अरब के मिस्रकारियों की तरह हम तिलावत को बनाएं, लेकिन उनको कोई हल नहीं मिला, कोई जरिया नहीं मिला, कोई यूट्यूब पे मेरी तरह कभी आया नहीं। लोग तो थे लेकिन म्यूजिक के बारे में, नात के बारे में बता रहे थे, लेकिन जब उन्होंने मेरा चैनल देखा, मेरी वीडियो देखी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग भी हैं जिन्होंने कुरान पढ़ के जो भूल चुके थे वो लोग भी इस फील्ड में आ रहे हैं, और अपने छोटे से खर्चे में तीन चीज़ें सिर्फ लो और अपने घर पे स्टूडियो प्रोफेशनल सेटअप बना के अपनी तिलावत प्रोफेशनल लेवल पर बना के अपना चैनल क्रिएट करके अपनी तिलावत अपलोड करो और अर्निंग करो और कमाओ और सवाब भी कमाओ। अक्सर मैंने अपनी वीडियो में बताया मेरे आने से ये आप लोगों को फ़ायदा हुआ है, लोग दिल से दुआएं दे रहे हैं। फिर मेरी वीडियो बनाने का ये मकसद है, जो लोग रह गए जिन तक अभी तक मेरी वीडियो नहीं पहुंची, मेरा चैनल नहीं पहुंचा, वो भी इस काम को शुरू करें। तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ आ गई होगी, इस तरीके से आपने काम करना है। तो ये क्या चीजें होती हैं, ये आपको मैंने, अच्छा इसकी आपको एक और मिसाल देता हूं। अच्छा लोगों को लगता है कि मैं ये चीज जो कर रहा हूं ये बिजनेस कर रहा हूं, मैं मुझे बिजनेस करना होता, मुझे अगर पैसा ही कमाना होता तो मैं हर चीज में अपना पैसा देखता। कि लोग मेरे पास आते हैं सर हमारा चैनल चेक करें, सर हमें ये चीज दे दें, सर हमें कीवर्ड दे दें, हमें ये चीज चाहिए। बताएं मुझे, आप लोग में से बताएं किसी से मैंने इन चीज़ का हिसाब लिया, हालांकि आप लोगों ने खुद ऑफर किए इन चीज़ों की, लेकिन मैंने किसी से कोई हिसाब नहीं लिया। क्यों? मैंने ये चीज़ भी क्लियर की है कि जब से मैंने अपने चैनल पर बताया है कि थोड़े से कम खर्चे में आप घर पे स्टूडियो अपना प्रोफेशनल लेवल पे सेटअप कैसे बना सकते हैं, कि मैंने ये भी कहा है कि बड़े बड़े स्टूडियो वाले मेरे जान के दुश्मन बने हुए थे, मेरे पीछे पड़े हुए थे, क्योंकि ये चीज़ अब तक किसी ने बताई नहीं, ना ही कोई बताता है, ना ही कोई बताना चाहता है। क्यों? क्योंकि ये चीज़ें मैंने एक वीडियो वो भी बनाई है, आपको मैं इसी चैनल की इसी वीडियो के एंड स्क्रीन में दूंगा, आप देखिएगा जरूर, आपको पता, आप यकीन नहीं करेंगे अगर आप सुनेंगे तो। आप मैंने तो बाकायदा प्रूफ के लिए बताया, प्रूफ देकर बताया कि ये चीज़ें पहले तो लोगों को पता नहीं थी कि घर पे बैठ के कम खर्चे में हम प्रोफेशनल तिलावत रिकॉर्ड कैसे कर सकें, पहले चीज़ तो ये पता नहीं थी। लेकिन जब मैंने बताई लोग, अच्छा आपको मेरे आने से पहले लोग पता इस चीज़ के कितने पैसे लेते थे, तीन तीन चार चार लाख रुपये, मुझे बताएं इतनी बड़ी कीमत में अगर कोई अफोर्ड भी कर सकता है तो कौन देगा। वहां अगर आप मेरे से आके व्हाट्सएप पे आके पूछेंगे तो जब आप मेरी प्राइस सुनेंगे वो भी लाइफ टाइम प्रोजेक्ट के साथ दिए जाएंगे आपको, लगाने का तरीका हर चीज़ दुनिया के किसी भी मुल्क में है, कोई मसला नहीं, आपको व्हाट्सएप पे दिए जाएंगे। तो जब आप मेरी प्राइस सुनेंगे कि आप यकीन नहीं करेंगे कहाँ तीन चार लाख रुपये, जरा सोचने वाली बात है। उसके अलावा ये वो चीज़ है जो मैं सेटअप दे रहा हूँ, जो मैं बता रहा हूँ, बहुत ही, इसमें तीन चीज़ें चाहिए, लैपटॉप, माइक, यूएसबी कंडेंसर माइक्रोफोन और एक प्रो प्लगइन्स। इन तीन चीज़ों का शुरू में खर्चा है, लैपटॉप तो होगा, माइक और प्रो प्लगइन्स का खर्चा है। माइक आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने का लेते हैं, कितना बजट है, यूएसबी माइक लेना है, कोई सा भी लेना है, महंगा लें सस्ता लें, उसने नॉर्मल रिकॉर्डिंग करनी होती है, असल जो साउंड क्वालिटी सुनते हैं वो प्रो प्लगइन्स की होती है। और सबसे बड़ी बात, यकीन नहीं करेंगे आप, ये सेटअप मेरा बताया सेटअप ऑफलाइन है, ऑफलाइन, लाजमी नहीं इसके ऊपर आपको नेट होना चाहिए, नेट का पैकेज होना चाहिए। हाँ, ये जब आप प्लगइन्स मुझसे लेंगे वो इंस्टॉल और डाउनलोड करने के बाद, तब तक तो नेट चाहिए, लेकिन एक दफ़ा इंस्टॉल डाउनलोड हो गए फिर आप बगैर नेट के ऑफलाइन सारा वर्क कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग एडिटिंग सब चीज़ें ऑफलाइन है। और सबसे बड़ी बात, ये चीज़ जो आपको मैं बता रहा हूँ सेटअप का, घर के अंदर सेटअप तो सेटअप, ये चलता फिरता आपके साथ पूरा स्टूडियो है। कैसे, क्या बताया, तीन चीज़ें बताई, लैपटॉप, माइक, यूएसबी कंडेंसर माइक जो कि मेरे पास भी पड़ा हुआ है, प्रो प्लगइन्स, ये तीन चीज़ें, ये तीन चीज़ें चलती फिरती आपके एफएल आपका स्टूडियो है, प्रोफेशनल स्टूडियो है तिलावत का, ना इसमें नात भी हो सकती है, नात की सेटिंग भी है प्रो प्लगइन्स के अंदर। वो कैसे, फॉर एग्जांपल आप छुट्टियों पे जा रहे हैं कहीं कुछ दिन के लिए, लेकिन आप चाहते हैं कि मैं वहां पे भी अपना ये काम जारी रखूं, लैपटॉप उठाया बैग में डाला, माइक उठाया बैग में डाला, बस प्रो प्लगइन्स तो आपके एफएल स्टूडियो में लैपटॉप के अंदर डाउनलोड इंस्टॉल हो गए, वो तो उसके अंदर हो गए। अब ये दो चीजें आप आराम से अपने बैग में डाल लें, क्योंकि माइक तो आपका यूएसबी माइक है, वो तो अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है, फिर आप कहीं भी है वहां बैठ के रिकॉर्डिंग शुरू कर दें, वहीं बैठ के एडिटिंग शुरू कर दें। तो मुझे बताएं ये हुआ ना आपके साथ, चलता फिरता स्टूडियो।
तो ये चीज आप लोगों को मैं कितना कितना फायदा दे रहा हूं, कितना आपको उस चीज से समझा रहा हूं कि कोई भी कर सकता है, बस बशर्त ये, भले अच्छा इसके लिए ये भी शर्त नहीं है कि वो हाफिज हो, शर्त ये भी नहीं कि वो नाजरा पढ़ उसने ना पढ़ा हुआ हो, कुरान पढ़ना आना चाहिए, बस आपको पता हो तजवीद का, पढ़ने का, जबर जेर का, ये चीजें पता है तो आप करें इस तरीके से अपने घर पे। काफी ऐसे लोग आए हैं इस चीज के बाद, काफी लोगों ने इसका काम शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे दिल से खुशी होती है, मुझे दुआएं मिलती हैं कि जो भी हाफिज है जो कुरान पढ़ के भूल चुके थे वो कह रहे हैं कि भाई आपकी आप जैसे इंसान की हमें यूट्यूब पर तलाश थी, हम सर्च कर रहे थे कोई ऐसा शख्स है जो तिलावत को इस तरीके से प्रोफेशनल बनाना सिखाए जिस तरह के अरब के कारी अब्दुलरहमान मसद, शरीफ मुस्तफ़ा हो गया, इस्लाम सभी हो गया, हमजा बुदीब हो गया, इस तरीके की साउंड क्वालिटी आखिर कैसे बनती है। कहते जब आपका चैनल नहीं था हम ये सोचते थे कोई बड़े, ये बड़े स्टूडियो होते हैं, कोई इनकी बड़ी टीम होती है, कोई बड़ी साउंड क्वालिटी होती है, कोई लाखों का खर्चा होगा, कौन करेगा। लेकिन मेरे भाई इतना इतने से पैसों में आपका घर में पूरा यही चीज बन जाती है। समझ आ गई मेरी बात, उम्मीद करता हूं समझ आ गई। स्पेशल इस पर मैंने वीडियो और भी बनाई है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। शुरू में जो सुनिए वो ये प्रोपेगेंडा की क्वालिटी थी, इसके अलावा कारी अब्दुल वहाब चांग चैनल पर चले जाए, मजीद उस पर तसल्ली कर लें, साउंड क्वालिटी जरा सुने, सुकून से रात को सुनिएगा, आपको लग पता जाएगा, नहीं तो हैंड फ्री में सुने, यही चीज आपको मैं दूंगा। और यही चीज, अच्छा ये चीज का लोगों को पता नहीं है, वैसे पता नहीं कि वल्ला आलम क्या दे रहे हैं, लेकिन उसके भी 3-4 लाख रुपए मांग रहे हैं। ये चीज आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगी क्योंकि फर्स्ट ऑनर में हूं। मैं फिर कहूंगा ये लोग इस तरह के मेरे बात चैनल लोग बना के और इस तरह के लोगों ने काम शुरू कर दिया, पता उनको कुछ भी नहीं है। काफी लोग मेरे पास कंप्लेन मेरे पास आई है, सर हमने इतने का लिया, इतने का लिया, अब ये ऐसे हो रहा, अब ये वर्क नहीं कर रहा, ये वो चीज़ नहीं बन रही जो आपकी साउंड क्वालिटी में। तो मेरे भाई किसने कहा था उसके पास जाओ, मैंने तो 1000 दफ़ा कहा कोई फ्री में भी दे दो ना लेना, वो आपके लिए फिर लैपटॉप और कंप्यूटर के लिए नुकसान है। मैंने ये ट्राई कर चुका हूं, मैं कसम खाना चाहूं तो कसम खा सकता हूं, मैंने इस तरह से बाहर से वो चीज़ें ली नॉर्मल बंदा बन के देखूं आखिर वो चीज़ क्या दे रहे हैं। मैंने वो की, मेरा एक लैपटॉप ख़राब हो गया, पड़ा हुआ है, नहीं वर्क कर रहा, ना ऑन हो रहा है, वल्ला आलम वो क्या चीज़ दे रहे हैं। तो इसलिए ये ना हो कि उल्टा आपको अपनी जेब से लगाना पड़े, इस चीज़ का आपने ख्याल करना है, ठीक है। बाकी आप मुझसे रब्ता करें व्हाट्सएप पे, मैं आपको बताऊंगा यही चीज़ होगी जो आपने शुरू में सुनी, जो आपने मेरी तिलावतों में सुनते हैं, इनको हैंड फ्री में सुने, स्पीकरों में सुने, मजा ले कहीं आपको कोई चीज़ लगे कानों में। जो भी अल्हम्दुलिल्लाह सुनता है, अक्सर मेरी तिलावतें इसी प्रो प्लगइन पे ऐसी बनी हुई है कि लोग रात को प्ले करके सो जाते हैं, और ये मेरी तिलावतें वाकई हैं भी ऐसी, कोई शोर शराबे में सुनने वाली नहीं है। मैंने अक्सर अपने इन दो चैनल पर लिखा फ्रंट पे कि मुझे रात की खामोशी में और दिल से सुने, फिर देखें मजा ना आए तो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ आ गई होगी तो लाइक और कमेंट्स कर दीजिएगा वीडियो कैसी लगी, और नया है मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये चीज़ें अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो मैं तो आपको ये कहूँगा कि शुरू का खर्चा करें ताकि आप अपने चैनल पर अच्छी से अच्छी क्वालिटी दें अपनी तिलावत की, ताकि लोग आपको सुने और देखें, आपकी वीडियो कंप्लीट देखें, नहीं तो नॉर्मल की भी मैंने रखी हुई है। जो नहीं अफोर्ड कर सकते वो नॉर्मल पे काम करें, प्लेलिस्ट में चले जाएं। जिनके पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है उनका भी हल निकाला है, तो मोबाइल तो हर किसी के पास होते हैं, वो अपनी मोबाइल से सेटिंग कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।